So welcome students. From this lecture, we are going to start our new chapter, that is a growth and a reproduction of bacteria. ठीक है, इसके पहले हमने मॉर्फोलॉजी स्टडी किया है एंटायर बैक्टीरियल सेल का. बैक्टीरियल सेल की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट, केमिकल कंपोजिशन एंड वेरियस टाइप ऑफ फिजिकल कंडीशन, ये सभी हमने स्टडी किया था. अब इसके बाद हमें स्टडी करना है ग्रोथ एंड रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स ऑफ बैक्टीरिया. जब भी हम इन्हें कल्चर करते हैं इन लैबोरेटरी कंडीशन, बैक्टीरिया किस तरह से ग्रोथ शो करते हैं और किस तरह से इन बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन कैरी आउट होता है, इस पर्टिकुलर पार्ट को यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल द मीनिंग ऑफ दिस टर्म ग्रोथ, ये जो एक टर्म है यहाँ पर हम लेते हैं स्टार्ट करने के लिए. The term growth, it is one of the fundamental characteristic of living organism. Living organism के पांच basic and fundamental characters होते हैं, properties के तौर पर जिसे हम study करते हैं. यहाँ पर इनमें से सबसे पहला जो character है, इस character को कहा जाता है character of growth. And meaning of this character growth is generally employed as increase in सेल नंबर. एंड साइज, ठीक है, ग्रोथ किस तरह से डिफाइन करेंगे हम, इंक्रीज इन सेल नंबर, दैट इज अ टोटल सेल्यूलर डेंसिटी प्रेजेंट इन द एंटायर बॉडी ऑफ अ पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म and which ultimately result in increase in size and shape. ये जो physical parameters है living organisms में, size and the shape of organism, इनमें जो increase होता है उस increase को कहा है यहाँ पर growth. ठीक है, but in case of a prokaryotic organism, as the bacteria are prokaryotic organism, यहाँ पर ये जो growth का definition हमने लिखा है, ये definition हम directly apply नहीं कर सकते, because in case of prokaryotic organism like bacteria, increase in cell number as these are unicellular organism. Bacteria are unicellular organism. And here, the growth of particular organism cannot be determined by increase in their cell number. यहाँ पर अगर हम कहेंगे कि कोई bacteria grow हो रहा है artificial medium में या उसके natural environment में, natural condition में, so we cannot employ this term as increase in the cell number, because these are unicellular organism. And here again we have limitation on increase in the size and shape of that particular bacterial cell. जो भी increase होगा वहाँ पर एक limitation होगा, एक fixed predetermined shape है, एक fixed predetermined size यहाँ पर present है. So in this case, in case of bacteria, the growth is represented in different meaning. Here both of these term have the single meaning, the character of growth and the character of reproduction. In case of higher multicellular organism, ये दोनों अलग अलग है, growth and reproduction. But in case of unicellular organism like bacteria, both of these character are overlapped with each other, and we can say that the reproduction of bacteria is nothing but its growth, and growth of bacteria is nothing but its reproduction. ठीक है, ये दोनों कैरेक्टर यहाँ पे कंबाइन होके हमें एक कलेक्टिव कैरेक्टर दिखाई देता है, जिसे हम ग्रोथ या रिप्रोडक्शन कहेंगे कलेक्टिवली. अब इन दोनों का मीनिंग क्या होगा, कलेक्टिव अगर हम देखें यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म में, तो इट इज इन जनरल इंक्रीज इन सेल नंबर. अब सेल नंबर का इंक्रीज हो रहा है एक ऑर्गेनिज्म में नहीं, वी हैव इंक्रीज इन पॉपुलेशन, इसे इस तरह से कहेंगे हम, increase in population of a bacterial cells. हमें यहाँ पर entire increase देखना है population के तौर पर, not in terms of a single organism. यहाँ पर अगर growth होता है किसी bacteria का, तो क्या increase होगा, उसका population increase होगा. ठीक है, increase in population directly. ठीक है,
ठीक है, इंक्रीज इन पॉपुलेशन इट कैन बी रिप्रेजेंटेड एज इंक्रीज इन जनरेशंस, यहां पर मल्टीपल जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन, सेकंड टू थर्ड, थर्ड टू फोर्थ, इस तरह से जनरेशन बाय जनरेशन जो भी बैक्टीरिया अंडर कल्टीवेशन प्रेजेंट है उस बैक्टीरिया में पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरियल सेल ये इंक्रीज होता जाएगा एंड दिस इंक्रीज इन पॉपुलेशन इज अ टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन। यहाँ पर ये जो भी इंक्रीज इन पॉपुलेशन होता है ये होगा हमारा रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, ठीक है। सो दिस पर्टिकुलर टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन फॉलोज अ माइटोटिक टाइप ऑफ सेल डिवीजन। जो भी तीन फंडामेंटल टाइप्स होते हैं सेल डिवीजन लिविंग ऑर्गेनिजम्स में, अमाइटोसिस, माइटोसिस एंड मियोसिस, यहाँ पर रिप्रोडक्शन जो होगा इन प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में, दिस रिप्रोडक्शन ऑलवेज ऑकर्स थ्रू अमाइटोटिक टाइप ऑफ सेल डिवीजन विच लीड टू द मल्टीपल जनरेशंस ऑफ दैट स्पेसीज। उस स्पेसीज के, उस बैक्टीरिया के टाइप के मल्टीपल जनरेशन कंटिन्यूसली यहाँ पर तैयार होते हैं, ठीक है। सो ये दोनों कैरेक्टर, कैरेक्टर ऑफ ग्रोथ एंड कैरेक्टर ऑफ रिप्रोडक्शन इन केस ऑफ यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म आर ओवरलैप्ड विथ ईच अदर। ओके, नाउ बैक्टीरियल रिप्रोडक्शन जो है द सेकंड कैरेक्टर जो यहां पर हम स्टडी करते हैं, इट इज अ बैक्टीरियल रिप्रोडक्शन एंड इन केस ऑफ बैक्टीरियल रिप्रोडक्शन देर इज अ जनरलाइज्ड डिवीजन ऑफ बैक्टीरियल सेल। यहाँ पर एक बैक्टीरियल सेल का जनरलाइज्ड डिवीजन है, अ डिवीजन दैट टेक्स प्लेस बाय अ माइटोसिस मेथड। ओके, बाय यूजिंग वेरियस टाइप ऑफ न्यूट्रिएंट जो भी वहाँ पर सप्लाई किए गए हैं या फिर नेचुरली प्रेजेंट है, by using that different type of nutritional content a parent bacterial cell undergoes a division, ठीक है, because of division it will produces the new cell that are referred as the daughter cell। so यहाँ एक relation present है, from the parent bacterial cells there is formation of daughter cells and this formation of daughter cells represent the next generation of bacteria। जो भी daughter cell यहाँ पर तैयार होते हैं ये daughter cell हमें bacteria का नया generation, अगला generation represent करेगा। So depending on this method a mitosis type of division, यहाँ पर काफ़ी सारे method हैं, ओके, एंड बेसिकली दिस a mitosis division is a type of asexual reproduction। It is a type of asexual reproduction, ठीक है। अब यहाँ पर अलग अलग टाइप प्रेजेंट है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, माइटोसिस में। मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ बैक्टेरियल रिप्रोडक्शन इज बाइनरी फिशन। मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ बैक्टेरियल रिप्रोडक्शन इज a binary fission, that is division of a single parent bacterial cell, now this single parent bacterial cell containing different type of membrane, capsulated or non-capsulated, flagellated or non-flagellated, basically it contain two membranes, outer membrane cell wall and the inner membrane of cell membrane or the plasma membrane। इस तरह से यहाँ पर दो अलग अलग मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, इंटरनली द सेल मेम्ब्रेन इज इनवेजिनेटेड एंड जहाँ पर भी ये इनवेजिनेशन प्रेजेंट है अ सर्क्यूलर डीएनए मॉलिक्यूल दैट इज क्रोमोसोम इज अटैच्ड अलॉन्ग विथ अ स्मॉल मॉलिक्यूल ऑफ एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए, प्लाज्मिड प्रेजेंट होगा। यहाँ पर ये जो सेल रिप्रेजेंट करेंगे इसे हम कहेंगे पैरेंट बैक्टेरियल सेल। ओके, it is a parent bacterial cell and this parent bacterial cell
whenever undergo the process of reproduction, जब भी इस parent bacterial cell का life cycle complete होगा, अलग अलग bacterial cell में इनका life cycle अलग अलग time period पे complete होता है, और जहाँ पर भी इनका life cycle complete होता है, if the conditions are favorable, ठीक है, it is not necessary that life cycle complete होने के बाद, वो जो time period है, ये टाइम पीरियड कंप्लीट होने के बाद बैक्टीरियल सेल डिवाइड होंगे ही. ओके, इट इज नॉट नेसेसरी दैट. सो इफ द एक्सटर्नल कंडीशंस आर फेवरेबल, वहां पर काफी सारे फैक्टर है. अगर एनवायरमेंटल कंडीशन, फिजिकल पैरामीटर्स फेवरेबल है, सराउंडिंग कंडीशन में सफिशियंट अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट है, एट दैट टाइम ओनली दिस पेरेंट बैक्टीरियल सेल अंडरगो द प्रोसेस ऑफ सेल डिवीजन, दैट इज रिप्रोडक्शन. अगर कंडीशन फेवरेबल नहीं है, चाहे वो कोई भी टाइप के कंडीशन हो, न्यूट्रिशनल कंडीशन है या फिर फिजिकल कंडीशन है, विच आर नेसेसरी टू सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया, तो इस कंडीशन में बैक्टीरियल सेल रिप्रोडक्शन शो नहीं करते हैं. ओके, तो यहां पर जो टाइम पीरियड हमने कहा है, दिस टाइम पीरियड इज रेफर्ड एज अ जनरेशन टाइम. क्या कहा इसे? जनरेशन टाइम, विच इज डिनोटेड बाय अ सिंबल जी. एंड दिस जनरेशन टाइम, अ टाइम रिक्वायर्ड बाय अ बैक्टीरियल सेल फ्रॉम द जनरेशन ऑफ पेरेंट undergoing mitosis, that is a mitosis, to divide and produce daughter cell. ये एक specific time period है जहाँ पर एक parent cell अपना generation complete करता है, उसकी growth complete हो जाती है, and after the completion of growth, this particular parent cell by a mitotic type of reproduction divide to form the daughter cell, that is a formation of a new generation called as जनरेशन टाइम. सो इस तरह से इस पेरेंट सेल में इसका स्पेसिफिक जनरेशन टाइम कंप्लीट होगा, और जहां पर भी इसका जनरेशन टाइम कंप्लीट होता है, दिस सेल देन एंटर्स इनटू अ डिवीजन. ठीक है, बाय अ माइटोसिस, एंड एट द टाइम ऑफ डिवीजन दिस बैक्टीरियल सेल नाउ प्रोड्यूसेस, इसे रिप्रोडक्शन में एंटर होना है. दिस बैक्टीरियल सेल, सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट जो होता है, इट इज रिप्रोडक्शन और फॉर्मेशन ऑफ अ न्यू कॉपी ऑफ क्रोमोसोम, दैट इज अ डीएनए रेप्लिकेशन. दिस बैक्टीरियल सेल कंटेन्स अ क्रोमोसोमल सर्क्यूलर डबल स्ट्रैंडेड प्रोकैरियोटिक टाइप ऑफ डीएनए. यहाँ पे सर्क्यूलर डबल स्ट्रैंडेड प्रोकैरियोटिक टाइप ऑफ डीएनए प्रेजेंट है. सो बिफोर द प्रोसेस ऑफ सेल डिवीजन, दिस क्रोमोसोमल डीएनए गेट डिवाइड और रेप्लिकेट टू प्रोड्यूस टू आइडेंटिकल कॉपीज. दिस प्रोसेस इज रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए. क्या कहा इसे हमने? रेप्लिकेशन ऑफ DNA, and this replication of DNA result in the formation of identical copies of DNA. यहाँ पर DNA के दो identical copies तैयार किया जाएगा, और these two identical copies of DNA are now distributed into newly formed daughter cell. जो भी daughter cell तैयार होते हैं, इस daughter cell में इन दोनों copies को equally डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा. द एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए, दैट इज प्लाज्मिड, द रेप्लिकेशन ऑफ प्लाज्मिड, इसका आइडेंटिकल कॉपी मे बी तैयार होगा या फिर नहीं होगा. ठीक है, इट इज नॉट नेसेसरी दैट द प्लाज्मिड शुड ऑलवेज गेट रेप्लिकेट. ओके, कुछ बैक्टीरियल सेल में प्लाज्मिड का भी रेप्लिकेशन कैरी आउट किया जाएगा, प्लाज्मिड के भी आइडेंटिकल कॉपीज तैयार हो गए. कुछ बैक्टीरियल सेल में प्लाज्मिड के रेप्लिकेशन नहीं होता है, यहाँ पर उसका कॉपी तैयार नहीं होगा. सो हियर वी हैव द आइडेंटिकल कॉपीज ऑफ डीएनए जस्ट बिफोर द डिवीजन ऑफ सेल, एंड बोथ ऑफ दिस डीएनए आर अटैच टू अ मेम्ब्रेन इन वेजिनेशन कॉल्ड एज मिजोसोम.
ये जो दोनों क्रोमोसोमल डीएनए यहाँ पर तैयार होते हैं, ये दोनों क्रोमोसोमल डीएनए इस मेम्ब्रेन के इन्वेजिनेशन से अटैच किया जाता है, जिसे कहा गया है मेसोसोम। ठीक है, देन लेटर ऑन बाय मीन्स ऑफ इन्वेजिनेशन, यहाँ पर जो अमाइटोसिस टाइप का डिवीजन है, बाइनरी फिशन है, इट इज ऑकर थ्रू फॉर्मेशन ऑफ अ कॉन्स्ट्रिक्शन। सो दिस एंटायर बैक्टीरियल सेल नाउ डेवलप्स अ स्पेसिफिक कॉन्स्ट्रिक्शन एट अपोजिट साइट एंड दिस कॉन्स्ट्रिक्शन लेड डाउन द बेसिस ऑफ डिवीजन। ठीक है, बैक्टीरियल सेल दो हाफ में डिवाइड हो गए और यहां पर इस दोनों हाफ में एक इनिशियल कॉन्स्ट्रिक्शन तैयार होगा, फॉर्मेशन ऑफ अ कॉन्स्ट्रिक्शन, दैट इज अ सेल वॉल फॉर्मेशन लाइक दिस। हियर अगेन थ्रू अ मेसोसोम एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए मॉलिक्यूल इज अटैच्ड एट टू डिफरेंट साइट, दो अलग अलग साइट में, जहाँ से दो डॉटर न्यूक्लियाई, सॉरी दो डॉटर सेल्स तैयार हो गए और अ फॉर्मेशन ऑफ कॉन्स्ट्रिक्शन एंड दिस कॉन्स्ट्रिक्शन फॉर्मेशन, ये जो कॉन्स्ट्रिक्शन है या फिर एक फरो तैयार होगा, दिस कॉन्स्ट्रिक्शन लेड डाउन द फाउंडेशन ऑफ सेल वॉल। ओके, सो हियर वी हैव द सेल वॉल दैट इज लेड डाउन इन बिटवीन द साइटोप्लाज्म ऑफ सेल जस्ट नियर द सेंटर पॉइंट। इस सेल का जो भी सेंटर पॉइंट है, इसके जस्ट नियर सेल वॉल का फॉर्मेशन जो है ये लेड डाउन किया जाएगा एंड इट अपियर्स इन द फॉर्म ऑफ कॉन्स्ट्रिक्शन, दैट इज अ सेल वॉल इज न्यूली सिंथेसाइज। Here we have a newly synthesized cell wall from both the opposite end of bacteria. ठीक है, and when this laid down the cell wall get completely attached with each other, जब भी ये cell wall यहाँ पर एक दूसरे के साथ completely attached हो जाएंगे, ये constriction, the two cells are now separated from each other. इस तरह से we have formation of daughter cells like this one, the two daughter cells are formed from a single parent cell, और इस एंटायर प्रोसेस को जो भी टाइम पीरियड नेसेसरी है, इस टाइम पीरियड को कहा जाता है जनरेशन टाइम। द टाइम पीरियड रिक्वायर्ड फॉर अ सिंगल बैक्टीरियल सेल टू गेट डिवाइड बाय असेक्सुअल मेथड, दैट इज अ माइटोसिस एंड प्रोड्यूसेस टू आइडेंटिकल सेल्स, ये दोनों सेल एक दूसरे के साथ आइडेंटिकल है और यहाँ पर जैसे ही ये दो सेल तैयार होते हैं, these two cells are referred as the daughter cell or the cells of next generation. क्या कहेंगे इन्हें, the cells of next generation. In this way, the entire bacterial species, काफ़ी सारे bacterial species है जहाँ पर the mode of their reproduction is mainly depend upon the binary fission, where a single bacterial cell after completion of its life cycle undergoes a division, और division का pattern क्या है यहाँ पर, a mitosis, that is a binary fission to produce the two new cells, and ये जो यहाँ पर दो cell तैयार होते हैं, ये next generation के cell है, like from generation of parent टू द नेक्स्ट जनरेशन, प्रोजेनी फर्स्ट भी कहेंगे इसे हम, इन जनरल अगर देखा जाए तो, ये कॉमन मेथड है बाइनरी फिशन का। आफ्टर बाइनरी फिशन द सेकेंड मेथड
दिस मेथड इज प्रेजेंट और ऑब्जर्व इन फ्यू बैक्टेरियल स्पेसेस अ मेथड कॉल्ड एज बडिंग। इस मेथड को कहा जाता है बडिंग। नाउ इन केस ऑफ बडिंग अ सिंगल बैक्टेरियल सेल सराउंडेड बाय द डिफरेंट लेयर इट रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ अ स्मॉल आउटग्रोथ। यहां पर इस बैक्टेरियल सेल पर एट वन ऑफ द पोलर एंड इट विल प्रोड्यूस अ स्मॉल स्पेरिकल शेप आउटग्रोथ विच इज रेफर्ड एज अ बर्ड लाइक दिस वन। इट इज अ पैरेंट बैक्टेरियल सेल एंड फ्रॉम दिस पैरेंट बैक्टेरियल सेल कंटेनिंग द जेनेटिक इंफॉर्मेशन प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ सर्क्यूलर क्रोमोसोम जो भी यहाँ पर एक कंटेंट है इसका रेप्लिकेशन होगा। एक एडिशनल कॉपी तैयार किया जाएगा जेनेटिक मटेरियल का थ्रू द डीएनए रेप्लिकेशन एंड दिस डीएनए देन गेट ट्रांसफर्ड इनटू दिस स्मॉल आउटग्रोथ विच इज प्रोड्यूस्ड फ्रॉम वन ऑफ द पोलर एंड। एक स्मॉल आउटग्रोथ यहाँ पर तैयार होगा किसी भी एक पोलर एंड से विच इज रेफर्ड एज अ बर्ड सराउंडेड बाय ऑल द टाइप ऑफ लेयर जो भी मेम्ब्रेन कवरिंग है इस सभी मेम्ब्रेन कवरिंग की लेयर भी यहाँ पर प्रेजेंट होगी एंड दिस बर्ड अल्टीमेटली गेट डिटैच्ड फ्रॉम पैरेंट बैक्टेरियल सेल कंटेनिंग बेसिक नेसेसरी रिक्वायरमेंट फॉर डेवलपमेंट इनटू अ न्यू सेल। ये बर्ड इस पैरेंट बैक्टेरियल सेल से यहाँ पर डिवाइड होगा ठीक है एंड लेटर ऑन दिस बर्ड देन अगेन कंप्लीटली डेवलप्स इनटू अ न्यू बैक्टेरियल सेल। यहाँ पर ये जो बर्ड है पूरी तरह से एक नए बैक्टेरियल सेल में डेवलप होगा। तो यहाँ पर एक डिफरेंस है इन केस ऑफ बाइनरी फिशन फ्रॉम वन पेरेंट सेल देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ टू डॉटर सेल। इन केस ऑफ बडिंग यहाँ पर एक पेरेंट सेल से सिर्फ एक डॉटर सेल तैयार होता है दो डॉटर सेल यहाँ पर तैयार नहीं होगे ठीक है। इस तरह से सेकेंड मेथड होता है मेथड ऑफ बडिंग। आफ्टर बडिंग वी हैव द थर्ड टाइप ऑफ डिविजन इट इज कॉल्ड एज फ्रैगमेंटेशन ठीक है। अगला मेथड फ्रैगमेंटेशन। इस मेथड में अ सिंगल बैक्टेरियल सेल एनलार्जेस इन साइज। एक सिंगल बैक्टेरियल सेल जो है फ्रैगमेंटेशन में साइज में एनलार्ज होगा ओके एंड देन इट प्रोड्यूसेस मल्टीपल कॉपीज ऑफ जेनेटिक मटेरियल एंड इट फॉर्म अ क्रॉस वॉल विच रिजल्ट इनटू द फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट फ्रैगमेंट। एट अ सिंगल टाइप अ सिंगल फ्रैगमेंट और अ सिंगल फिलामेंट लाइक बैक्टीरिया डिवाइडेड इनटू मल्टीपल फ्रैगमेंट एंड ईच ऑफ दिस फ्रैगमेंट कंटेनिंग द जेनेटिक मटेरियल ऑफ बैक्टीरिया नाउ डेवलप्स इनटू अ न्यू बैक्टीरियल सेल। ये इस टाइप से होगा। तो यहाँ पर नंबर ऑफ बैक्टीरियल सेल प्रोड्यूस्ड इन नेक्स्ट जनरेशन आर ग्रेटर देन टू। यहाँ पर दो से ज़्यादा बैक्टीरियल सेल्स तैयार होते हैं। इन केस ऑफ बाइनरी फिशन दो डॉटर सेल तैयार हो गए एक पेरेंट सेल से। इन केस ऑफ बडिंग एक डॉटर सेल तैयार होता है एक पेरेंट सेल से एंड इन केस ऑफ फ्रैगमेंटेशन इन जनरल वी हैव ग्रेटर देन टू। दो से ज़्यादा बैक्टीरियल सेल्स यहाँ पर तैयार होते हैं। तो इस टाइप का डिवीजन भी कुछ टाइप के बैक्टीरियल स्पेसीज है जहाँ पर फ्रैगमेंटेशन टाइप से हमें डिवाइड होते हुए दिखाई देते हैं द बैक्टीरिया। फॉर एग्जांपल द स्पेसीज ऑफ नॉकॉर्डिया ठीक है ये एक स्पेसिफिक
बैक्टीरियल स्पीसीज है, जीनस है, नोकॉर्डिया जीनस। इस नोकॉर्डिया जीनस के अलग अलग बैक्टीरिया इस टाइप से फिलामेंटस फॉर्म में ग्रो हो गए एंड अ सिंगल बैक्टीरियल सेल डिवाइड इनटू मल्टीपल फ्रैगमेंट वेयर ईच ऑफ दिस फ्रैगमेंट लेटर ऑन डेवलप इनटू अ एंटायरली न्यू बैक्टीरियल सेल। ये हो गया हमारा अगला टाइप फ्रैगमेंटेशन। एंड द लास्ट टाइप, अब यहाँ पे लास्ट टाइप आएगा रिप्रोडक्शन के मेथड में, फॉर्मेशन ऑफ अ स्पोर बाय मीन्स ऑफ स्पोर फॉर्मेशन। नाउ दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन इज ऑब्जर्व्ड ओनली इन अ पर्टिकुलर बैक्टीरियल कैटेगरी एक्टिनोमाइसिटीज। इस पर्टिकुलर बैक्टीरियल कैटेगरी में ही इस टाइप का स्पोर फॉर्मेशन ऑब्जर्व किया जाता है। वेयर इन केस ऑफ एक्टिनोमाइसिटीज टू डिफरेंट टाइप ऑफ स्पोर्स आर प्रोड्यूस। दे आर आइदर कोनिडियोस्पोर, एक तो ये एक स्पेसिफिक टाइप के कोनिडियोस्पोर होंगे या स्पोरेंजियोस्पोर होंगे। टू डिफरेंट टाइप ऑफ स्पोर्स आर प्रोड्यूस एज दीज बैक्टीरिया आर ऑफ फिलामेंटस बैक्टीरिया। ये जो बैक्टीरिया है एक्टिनोमाइसिटीज स्पेसीज में, दीज आर द फिलामेंटस टाइप ऑफ बैक्टीरिया। जब भी ये ग्रो होते हैं इस टाइप के फिलामेंट में ग्रो होते हैं। सो एट द टाइम ऑफ रिप्रोडक्शन दीज फिलामेंट produces a series of small outgrowth which are referred as a spore। ये हमें इस particular category में ही दिखाई देगा, actinomycetes में ही दिखाई देता है। Like this one, these spores are get produced at the tip of bacterial cells। जो भी यहाँ individual filament present है तो है इन इंडिविजुअल फिलामेंट पर इस टाइप से आइदर कोनिडियोस्पोर के फॉर्म में तैयार हो गए या फिर ये स्पोर फॉर्म हो गए इन द फॉर्म ऑफ स्पोरेंजियोस्पोर। एंड दीज स्पोर्स आर प्रोड्यूस्ड बाय अ माइटोटिक टाइप ऑफ डिवीजन लाइक दिस वन। सो वी हैव दिस पैरेंट बैक्टीरियल फिलामेंट and from this parent bacterial filament there is a formation of a chain of a spore। यहाँ पर इस तरह से एक spores जो either chain के form में attach होते हैं conidiospore कहा जाएगा, या फिर अगर ये encapsulated है इस structure में like this type of structures तो इसे कहा जाएगा स्पोरेंजियोस्पोर। दो अलग अलग स्ट्रक्चर आइदर स्पोरेंजियोस्पोर या फिर इसे हम कहेंगे कोनिडियोस्पोर। स्पोरेंजियोस्पोर्स और कोनिडियोस्पोर इस फॉर्म में इन द लास्ट केस दैट इज द स्पोर फॉर्मेशन। ओके, तो ये हो गए हमारे एंटायर डिटेल्स ऑफ बैक्टीरियल रिप्रोडक्शन, द मेथड ऑफ बैक्टीरियल रिप्रोडक्शन। इन रिलेशन विथ द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया अब आगे हमें स्टडी करना है कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक, ठीक है। सो इन केस ऑफ ग्रोथ द बैक्टीरियल ग्रोथ इज इन एक्सपोनेंशियल पैटर्न, इसे ज्योमेट्रिक या फिर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ भी कहा जाता है। ज्योमेट्रिक एंड एक्सपोनेंशियल ग्रोथ पैटर्न मीन्स सपोज इनिशियली वी हैव वन बैक्टीरियल सेल
दिस सिंगल बैक्टीरियल सेल डिवाइड टू प्रोड्यूस टू बैक्टीरियल सेल. दिस टू बैक्टीरियल सेल नाउ गेट डिवाइड टू प्रोड्यूस टू रेस टू पावर टू, टू रेस टू पावर थ्री एंड सो ऑन, टू रेस टू पावर एन. इस टाइप से बैक्टीरियल सेल कंटिन्यूसली ग्रो होते हैं. इसे कहा जाएगा ज्योमेट्रिक और एक्सपोनेंशियल पैटर्न ऑफ बैक्टीरियल सेल डिवीजन, वेयर दिस नंबर एन इट रिप्रेजेंट्स द नंबर ऑफ बैक्टीरियल सेल्स. क्या रिप्रेजेंट करेगा यहाँ पर? नंबर ऑफ बैक्टीरियल सेल रिप्रेजेंट करेगा विच आर फॉर्म्ड इन एवरी जनरेशन. हर जनरेशन में कितने बैक्टीरियल सेल्स तैयार होते हैं ये यहाँ पर रिप्रेजेंट किया जाता है. ठीक है, यहाँ पे नंबर ऑफ बैक्टीरियल सेल्स कह लीजिए या फिर नंबर ऑफ बैक्टीरियल जनरेशंस कह लीजिए. तो यहाँ पर इस बैक्टीरियल ग्रोथ को रिप्रेजेंट करने के लिए एक स्पेसिफिक मैथमेटिकल इक्वेशन प्रेजेंट है. द इक्वेशन दैट रिप्रेजेंट द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया वेयर वी कैन कैलकुलेट द फाइनल पॉपुलेशन आफ्टर अ स्पेसिफिक नंबर ऑफ अ जनरेशन डिपेंडिंग अपॉन द जनरेशन टाइम. ये जितने भी एस्पेक्ट है, पहला एस्पेक्ट यहाँ पर आएगा हमारा जनरेशन टाइम. Then population of bacteria, of course population of bacteria it will depend upon the number of generation, that is this n, कितने generation वहाँ पर होते हैं. फिर population of bacteria, final population of bacteria भी होता है यहाँ पर, generation time भी depend है. So ये सारे factors जो है, ये सारे फैक्टर डिटरमाइन करने के लिए, ये सारे फैक्टर कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे अगेन थर्ड फैक्टर आएगा ग्रोथ रेट, द ग्रोथ रेट ऑफ बैक्टीरिया. सो टू डिटरमाइन ऑल दिस डिफरेंट फैक्टर्स रिलेटेड विद बैक्टीरियल ग्रोथ, हियर वी हैव अ स्पेसिफिक मैथमेटिकल इक्वेशन. एक स्पेसिफिक मैथमेटिकल इक्वेशन से इसे रिप्रेजेंट किया जाता है. यहाँ हमें बैक्टीरियल ग्रोथ को स्टडी करने से पहले इस मैथमेटिकल इक्वेशन को स्टडी करना है. ओके, तो इस मैथमेटिकल इक्वेशन को हम देखते हैं. सो हियर आफ्टर द एन नंबर ऑफ जनरेशन दिस पॉपुलेशन कैन बी रिप्रेजेंटेड एज n is equal to 1 into 2 raised to power n. ठीक है, where this capital N represent the population of bacteria. ठीक है, ये हो गया हमारा equation first. अगर ये exponential pattern से divide होते, so in practical it is impossible to इनोक्यूलेट अ सिंगल बैक्टीरियल सेल. प्रैक्टिकली एक मीडियम में हम बस एक बैक्टीरियल सेल इनोक्यूलेट नहीं कर सकते. सो दिस इक्वेशन इज मॉडिफाइड बाय यूजिंग टू डिफरेंट टर्म्स. दो अलग अलग टर्म को यूज करने के बाद इस इक्वेशन को मॉडिफाई किया जाता है. दिस इक्वेशन नंबर वन एज दिस एन इज इक्वल टू एन जीरो इंटू टू रेस टू पावर एन. क्या करेंगे हम यहाँ पर? एन जीरो इंटू टू रेस टू पावर एन, वेयर दिस टर्म एन जीरो रिप्रेजेंट इनिशियल नंबर ऑफ बैक्टीरिया विच वेयर इनोक्यूलेटेड इन द मीडियम. यहाँ पर नंबर ऑफ इनिशियल बैक्टीरिया कितना है, इनिशियल पॉपुलेशन कितना है बैक्टीरिया का, यहाँ पर हम इसे डिटरमाइन कर सकते हैं. सो दिस न्यू टर्म एन जीरो इनिशियल नंबर ऑफ बैक्टीरिया यहाँ पर इंट्रोड्यूस करते हैं. सो फ्रॉम दिस इक्वेशन, इक्वेशन नंबर टू, यहाँ पर लॉगरिथम अप्लाई करना है हमें. लॉगरिथम अगर यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो क्या बनता है? लॉग ऑफ एन log to the base 10. ठीक है, क्या लेंगे हम यहाँ पर? log to the base 10 लेंगे. सो दिस log ऑफ n इज इक्वल टू
अब यहाँ पर हमें लॉग लगाना है तो किस तरह से लगाएंगे, एंड बाय सॉल्विंग दिस इक्वेशन, इस इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है, एन विल बी ऑब्टेंड एज, यहाँ से एन किस तरह से ऑब्टेंड होगा, लॉग ऑफ एन माइनस लॉग ऑफ एन जीरो डिवाइडेड बाय लॉग टू, लॉग टू 0.3, ठीक है। सो फाइनली दिस एन इज इक्वल टू 3.3 लॉग ऑफ एन माइनस लॉग ऑफ एन जीरो। इस पर्टिकुलर पैटर्न में वी कैन डिटरमाइन द जनरेशन ऑफ बैक्टीरियल स्पेसिस, ठीक है। इस तरह से हमें इन बैक्टीरियल स्पेसिस का जनरेशन यहाँ पर डिटरमाइन करना है, वेयर दिस एन स्टैंड्स फॉर जनरेशन ऑफ बैक्टीरिया, एन स्टैंड्स फॉर इनिशियल पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरिया, एन जीरो स्टैंड्स फॉर फाइनल पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरिया, ओके सॉरी गलत हो गया, एन स्टैंड्स फॉर फाइनल बैक्टीरियल पॉपुलेशन एंड एन जीरो स्टैंड्स फॉर इनिशियल बैक्टीरियल पॉपुलेशन। सो बाय नोइंग दीज टू वैल्यू, द फाइनल बैक्टीरियल पॉपुलेशन एंड इनिशियल बैक्टीरियल पॉपुलेशन, विच कैन बी प्रैक्टिकली डिटरमाइंड, एग्जैक्ट अमाउंट पे भी अगर डिटरमाइन नहीं होता है तो ये वैल्यूज यहाँ पर अप्रोक्सीमेट लेवल पे डिटरमाइन किए जाते हैं, इन्हें कहा जाएगा नंबर ऑफ बैक्टीरियल पॉपुलेशन। तो यहाँ पर हमें इस स्मॉल एन की वैल्यू मिलेगी एंड दिस स्मॉल एन वैल्यू रिप्रेजेंट्स द नंबर ऑफ जनरेशन, ठीक है। क्या मिलता है यहाँ पर, सबसे पहले हमें एन गिव्स अस द नंबर ऑफ जनरेशंस, एंड बाय मूविंग द नंबर ऑफ जनरेशंस फ्रॉम दिस वैल्यू ऑफ एन, द जनरेशन टाइम एंड द ग्रोथ रेट कैन ऑल्सो बी ऑप्टेंड। इसी वैल्यू से जनरेशन टाइम भी कैलकुलेट किया जा सकता है एंड ग्रोथ रेट इट कैन बी ऑल्सो कैलकुलेटेड। सो टू कैलकुलेट जनरेशन टाइम, ठीक है, दिस जनरेशन टाइम रिप्रेजेंटेड बाय अ सिंबॉल जी। फॉर द जनरेशन टाइम जहाँ विद इन दैट पर्टिकुलर टाइम पीरियड कितने जनरेशन कंप्लीट होते हैं, दिस वैल्यू जी इट इज रिप्रेजेंटेड एज टी डिवाइडेड बाय द वैल्यू ऑफ एन, वेयर दिस टी रिप्रेजेंट्स द टोटल टाइम, ठीक है। यहाँ पर टी क्या रिप्रेजेंट करेगा, हमें टाइम रिप्रेजेंट करता है, ओके। सो फ्रॉम दिस इक्वेशन by dividing the time with the number of generation we can obtain the value of generation time। अगर यहाँ पर इस n की value को put किया जाए directly, जो यहाँ पर है 3.3 log of n minus log of n zero, इस value को अगर हम यहाँ पर directly put करेंगे तो क्या मिलता है, this g is equals to t divided by this value 3.3 log of n that is final population minus log of n zero that is initial population। so by knowing these different type of values this generation time can be calculation time, and once the generation time is obtained the growth rate of bacteria can also be calculated, ठीक है। अगर एक बार ये generation time हमें obtain हो जाता है, obtain कर लेते हैं इसे, तो final क्या मिलेगा हमें, the growth rate denoted by symbol R। अब इस growth rate को किस तरह से obtain किया जाएगा, this growth rate it is obtained as R
जहाँ पर वन अपॉन दिस वैल्यू दैट इज द जनरेशन टाइम, इसी वैल्यू को हम डिवाइडेड बाय वन करेंगे तो क्या मिलेगा यहाँ पर ग्रोथ रेट। सो दिस ग्रोथ रेट नाउ कैन बी रिप्रेजेंटेड, इसका रेसिप्रोकल आएगा 3.3 लॉग ऑफ एन माइनस लॉग ऑफ एन जीरो डिवाइडेड बाय द वैल्यू ऑफ टोटल टाइम टेकन, वी कैन ऑब्टेन द वैल्यू ऑफ आर। ठीक है, तो यहां पर हमें इस आर का वैल्यू मिलेगा एंड द वैल्यू ऑफ आर इट स्टैंड फॉर द ग्रोथ रेट। सो बाय दिस मैथमेटिकल इक्वेशन, बाय नोविंग द इनिशियल पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरिया प्रेजेंट इन अ स्पेसिफिक कल्चर मीडियम एंड द फाइनल पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरिया प्रेजेंट इन दैट मीडियम, वी कैन डिटरमाइन दिस वेरियस एस्पेक्ट रिलेटेड विथ द ग्रोथ ऑफ स्पेसिफिक बैक्टीरिया। और ये जो भी वैल्यूज है यहाँ पर, जनरेशन टाइम का वैल्यू है, ग्रोथ रेट का वैल्यू है, ऑल दीज वैल्यूज गेट चेंज फॉर डिफरेंट बैक्टीरियल स्पेसीज। अलग अलग बैक्टीरियल स्पेसीज के लिए ये वैल्यू कॉन्टिन्यूसली चेंज होते रहते हैं। ठीक है, एंड फॉर दीज वैल्यू, इन सभी वैल्यूज को कंबाइन करने के बाद यहाँ पर एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर ऑब्टेन किया जाता है, द स्ट्रक्चर विच इज रेफर्ड एज द ग्रोथ कर्व ऑफ बैक्टीरिया। ये जो भी पैटर्न है, ज्योमेट्रिकल एंड एक्सपोनेंशियल पैटर्न ऑफ बैक्टीरियल ग्रोथ, इट रिजल्ट इन अ यूनिक ग्रोथ कर्व ऑफ बैक्टीरिया। द ग्रोथ ऑफ एवरी बैक्टीरिया इज रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ ग्रोथ कर्व। ठीक है, जहाँ पर ये सभी वैल्यूज आएंगे, यहाँ पर जनरेशन टाइम भी आएगा, यहाँ पर नंबर ऑफ जनरेशंस भी आता है, यहाँ पर ग्रोथ रेट भी आता है, इन सभी को कंबाइन करेंगे और इसके बाद जो एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन तैयार होता है विच इज़ फॉलोड बाय ऑल द टाइप ऑफ बैक्टीरियाज आर कॉल्ड एज द ग्रोथ कर्व ऑफ बैक्टीरियल सेल। ठीक है, तो इसे हम स्टडी करते हैं हमारे अगले वीडियो में। ओके।